हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज डीलर से फ़ोन आया और बुलाया है अभी, तो मैं अभी निकल रहा हूँ। थोड़ा सा खराबी है आज, वो मतलब पार्ट्स नहीं आया था, आज आया है बोल के मुझे फ़ोन करके बुलाया, तो इसलिए मैं अभी जा रहा हूँ। तो गाइस अभी मैं रेडी होके निकलता हूँ और चलो हम लोग रास्ते में बात करेंगे। तो गाइस ये प्रॉब्लम है कि बाइक हाई रेस में चलाना पड़ता है, नहीं तो स्टार्ट बंद हो जाता है और झटका देता रहता है। तो आज बुलाया है, देखता हूँ वहाँ पे जाके क्या हुआ है और क्या बदलना पड़ेगा। अभी भी वारंटी में ही है, तो शायद वारंटी में ही ठीक करेगा। तो आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिएगा, मैं जितना हो सके उतना दिखाता हूँ आप लोगों को। वैसे मेरे पास तो एक्शन कैम नहीं है, तो मैं मोबाइल से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उतना अच्छा नहीं आएगा और वाइड एंगल नहीं है, ऐसे ही नॉर्मल कैमरा है, तो आप लोग मैनेज कीजिएगा। मैं तो सोच रहा था कि मैं डेली वीडियो दूंगा, लेकिन क्या करें, बाइक ही ख़राब हो गया। दुर्गा पूजा की पहले लिया था, और दुर्गा पूजा में थोड़ा घूमेंगे और आप लोग को भी कुछ वीडियो दिखाऊंगा, मतलब प्लेस दिखाऊंगा सोच के, लेकिन बाइक ही ख़राब हो गया। शायद किस्मत ही ख़राब है। तो आज ठीक होने से जितना हो सके मैं जल्दी वीडियो लाने का कोशिश करूँगा, तो आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिएगा। तो फाइनली गाइस हम लोग पहुँच गया है पेट्रोल पंप, और ये है शोरूम, बजाज का शोरूम, और इसका अंदर ही है सर्विस सेंटर। तो वहाँ पे जाके गाड़ी पार्क करता हूँ और थोड़ा सा वेट कर लेता हूँ, और नंबर प्लेट आया कि नहीं आया वो आके पूछता हूँ। यहाँ पे मैं 11 बजे पहुँच गया था और सोच रहा था कि एंट्री नहीं करने से भी होगा, क्योंकि पिछली बार नहीं किया था। लेकिन यहाँ पे मैं रुकते बहुत टाइम हो गया था, इसलिए मैं जाके पूछ लिया, तो उन लोगों ने बोला कि एंट्री करना ही पड़ेगा। तो मैं एंट्री कर लिया फटाफट से, और फिर भी मेरा नंबर बहुत लास्ट में आया, तो मैं वेट करते 3 बजे के बाद में मेरा गाड़ी शुरू किया। मैं वीडियो करते समय वो लोग आके मुझे बोला कि यहाँ पे वीडियो मत करो, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है, इसीलिए मैं छुप के वीडियो बनाया और ज़्यादा वीडियो बनना नहीं पाया, थोड़ा सा वीडियो बनाया, वही आप लोगों से शेयर किया। तो गाइस हो गया, लेकिन वहाँ पे वीडियो बनाने नहीं दिया, क्योंकि मैं छुप के बना के अब लोग को दिखा दिया। जो भी है वो ही है। अभी चलते हैं घर पे और रास्ते में बात करते हैं, ठीक है।
अभी हम जाएंगे फ्यूल डालने के लिए दूसरी जगह पे, मतलब 20 से 25 या तो 30 किलोमीटर हुआ दूर, क्योंकि जो सामने वाला पेट्रोल पंप है वहाँ पे पावर वाला फ्यूल नहीं मिलता है। तो नया इंजन है, नया गाड़ी है, तो पावर भरने के लिए बोला है वोल्स वाला, तो इसीलिए हम लोग जाएंगे वहाँ पे और डाल के आएंगे थोड़ा सा मतलब जितना 600 500-600 का डाल के आएंगे। तो चलो गाइस हम लोग वहाँ पे चलते, थोड़ा बहुत आप लोग को नज़ारा दिखाऊंगा। शोरूम पे 11 बजे पहुंच गया था, तो अभी 4 बज के पार हो गया है निकलते निकलते, इतना देर हो गया, क्योंकि तो मुझे पता नहीं था कि 100% एंट्री करना चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम जब गया था तो उन लोगों ने बोला था एंट्री करने का ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट गाड़ी घुसा होके, तो इसीलिए मैं उस लास्ट टाइम डायरेक्ट गाड़ी घुसाया था बिना एंट्री करे। लेकिन इस बार बोला कि 100% एंट्री करना पड़ता है, तो इसीलिए देर हो गया। तो कोई नहीं, हम लोग फिर भी गाड़ी थोड़ा मतलब ठीक हो गया, अभी चलाने में मज़ा आ रहा है, बहुत स्मूथ हो गया, अभी झटका वटका कुछ नहीं है। सर्विस का टाइम भी हो गया, सर्विसिंग का 1 वीक के अंदर हो जाएगा, एक तो 300 प्लस हो गया। तो शाम भी हो गया है, बता नहीं कितना अच्छा से क्लियर आ रहा है वीडियो, क्योंकि
एक्शन कैम नहीं है और नाइट विजन नहीं है मेरे मोबाइल पे। मैं मोबाइल से ही रिकॉर्ड कर रहा हूँ। इतना दूर आया, बहुत दिन के बाद आया इस पेट्रोल पंप पे। मालूम ही नहीं था, मतलब भूल गया था शायद, तो कहाँ पर था। वो सोचते सोचते ढूंढते ढूंढते बहुत देर हो गया। धीरे धीरे चला चला के आया। Power? Power. Kiman ke power tu? One. Kiman? Deh. Soy taka video. Oh. Hah? Ini kita tu. Power. गाइस अभी प्रीमियम तेल मिला है, डब्बा 1 स्पीड। तो गाइस अभी हम सुपर ये ख़त्म करते हैं, आगे जाके मिलता हूँ घर पे। अभी मोबाइल निकल के लेता हूँ। अभी वीडियो ये भी ख़त्म करता हूँ। गुड नाइट, टाटा, बाय बाय। कल से मिलता हूँ।